हेलो गाइस का स्वागत है एक और वीडियो में। और इस वीडियो में करेंगे मुकबंग कॉर्नर। मुकबंग चलो देखो क्या मुकबंग कॉर्नर है। बिल क्या होता है? ज़ारा लिखा हुआ है। ये तो क्या खा रहा है यार? इधर से नहीं, ओ जम लगा के वाओ इधर वो अंदर बैठूंगा। अंदर मुझे बंद होने का मन हो रहा है। ये कुछ तो खा बैठना। इधर बैठ जाओ यार। इधर देखो मुकबंग न्यू मैं बल के ड्रिंक वाटर स्नैक्स के बहुत सारे चीज़ है बट मैं ये वाला भी लूँगा। मैंने एप्पल पाई लूँगा। प्लेस ऑर्डर एप्पल पाई। इसने मैं पूरा खा लिया। स्पाइसी ले लिया मैं। स्पाइसी मैं देना है वो सब कुछ याद है। स्पाइसी स्पाइसी
वीडियो को हम लोग बनाएंगे लास्ट वीडियो से जाके एंजॉय कर सकते हम लोग की वीडियो आ जाएगी। चलो हम लोग इसी वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय।